व्यूअर्स अभी दोपहर 3 बजे का टाइम है और क्योंकि यहाँ पे अब मिल्क इंजेक्शन का काम स्टार्ट होने लगा तो आप ये देख सकते हैं यहाँ पे ये सारे ये सक्शन पंप यहाँ पे लगे हुए हैं। इसके अलावा ये गायें भैंसें ये यहाँ पे आ चुकी हैं। अब यहाँ पे एक एक करके इनको ये सक्शन पंप लगेंगे और बाय यूजिंग टेक्नोलॉजी यहाँ से मिल्क इंजेक्ट किया जाएगा। हाँ जी, ये जो गाय है ना इसके नाक में जो है ना ये स्केलिंग करके बनाया गया है, इसलिए कि इसको आदत है कि ये दूसरे एनिमल्स का ना दूध पी लेती है। इस वजह से प्रिवेंशन के लिए इसको जो है ना रखा गया, ये प्रिवेंटर लगाया गया है इसको। जितने ये जानवर देखे हैं, ठीक है, यहाँ पे इनके प्रॉपर टैग्स लगे हुए हैं, तो क्या रीजन है इन टैग्स के पीछे? जो सब एक क्वेश्चन है आपसे, अभी आपने ये साइलेज की बात की है, तो ये हमारे व्यूवर्स को बताएंगे बनता कैसे है? हमारे पास तकरीबन 250 एनिमल्स हैं जो ऑस्टन फ्रीजियन है। यहाँ पे हमारे पास 2 डॉक्टर हैं, एक डीवीएम डॉक्टर है और एक असिस्टेंट है, वेटनरी असिस्टेंट, और तकरीबन 50